हेलो गाइस, आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं Redmi Note 5 Pro। आइए चलते हैं इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग करने से पहले मैं एक दो बातें बता देना चाहूँगा कि इसे आए हुए मेरे पास 10 से 15 मिनट हुए, और है ना इसे खोलने से पहले मैंने सोचा कि है ना आप सभी के साथ मिलके खोल लेता हूँ। चलिए आइए खोलते हैं हम इसे। इसे साइड में रख देते हैं, खतरनाक चीज़ें हैं। एक एक और बार इस्तेमाल करते हैं। हम्म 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 पैकेजिंग तो बहुत अच्छी हुई है। अब इसे साइड में रख दे, अभी इसका कुछ काम नहीं है। अब इसे खोलते हैं। कहना पड़ेगा फ्लिपकार्ट से है ना, बहुत अच्छी चीज़ है। टेन टेन है, ये है हमारा Redmi Note 5 Pro। इसे है ना खोलने से पहले मैं दो चार चीज़ें बता देना चाहूँगा कि है इसका 5.99 इंच की डिस्प्ले, जिसे हम मैंने जानते हैं इन्फिनिट डिस्प्ले, और ये बहुत ही कूल लुकिंग है, बहुत ज़्यादा। तो अब इसके ना कैमरों की बात करते हैं। इसका रियर कैमरा है 12+5 मेगापिक्सल का, जिसमें है ना DSLR की है ना इफेक्ट्स आए, तो बहुत ही माइंड ब्लोइंग है। अब इसके है ना सेल्फी के लिए बात करी जाती है, इसमें है 20 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा प्लस फ्लैश लाइट के साथ, और ये बहुत ही धांस हुए। मैंने है ना इसके थोड़े बहुत सैम्पल वीडियोस देखे हैं, और ये बहुत कमाल के हैं। और है ना जैसे मान लो सेल्फी लवर गाइस, हमारे है ना सभी ग्रुप में कोई ना कोई मिलता ही है। अब इसके है प्रोसेसर की बात करते हैं। इसमें है 636 स्नैपड्रैगन का है ना प्रोसेसर, जो बहुत ही सुपर फास्ट है। एंड इसकी बैटरी लाइफ है 4000 mAh, जो मोर देन सफिशेंट है 2 दिन के लिए, और 2 दिन के लिए और क्या। चलिए आए खोलते हैं अब इसे। टाइट है बहुत। टेन टेन, ये है हमारा Redmi Note 5, हमारा मेन हीरो इस वीडियो का। हम्म चलो अच्छा है। अब देखते हैं अब इसके अंदर क्या क्या है। इसे अब इस साइड रख देते हैं। अब देखते हैं। ये है इस फ़ोन का केस। केस तो अच्छा है, ट्रांसपेरेंट और अच्छा भी है। देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है। गाइस एक बात का ध्यान रखिएगा, ये फ़ोन जो है बहुत अच्छा है, लेकिन है ना इसमें बस एक छोटी सी कमी है कि ये है ना पीछे इसकी मेटल बॉडी है, और है ना जैसे मान लीजिए कि है ना गिर गया, कुछ लग गया, तो यहाँ पर पीछे निशान आ सकता है। सामने का स्क्रीन बहुत स्ट्रॉन्ग और पावरफुल है, तो है ना सामने का कोई है ना ज़्यादा टेंशन लेने की बात है नहीं। बस पीछे का ध्यान रखिएगा, जब भी आप इसे इस्तेमाल करें तो केस लगा के इस्तेमाल करिएगा। अब इसे रख देते हैं थोड़ा साइड। हाँ हाँ हाँ, ये एनवलप्स हम इसे बाद में पढ़ेंगे, क्योंकि इसे मैं पढ़ के बोर नहीं होना चाहता। अब देखते हैं अब इसके अंदर क्या क्या है। इसके अंदर है चार्जर, USB पोर्ट, और इसके अंदर है हमारा एक दूसरा छोटा सा सिम निकालने के लिए ये पिन। आई होप सो आपको हमारी अनबॉक्सिंग पसंद आया हो, और अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अगर आपको कुछ और पूछना तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर भी कुछ पूछ सकते हैं। दैट्स ऑल फॉर टुडे गाइस, हैव अ नाइस डे।